बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज 13 जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछोते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे राज्य में जारी रही ग्रीष्म लहरी असह्य ताती और गुड़गुड़ी अस्तव्यस्त हो पड़ी जनजीवन उपकूल ठारू उत्पात सबुठी गरम तेबे यार भितर आंचलिक पाणीपाग विभाग एक भल खबर देइछे। आज उपकूल ओडिशा रे वर्षा हो पारे वर्षा सहित बिजुली और घड़घड़ी भी हेबो बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे काल बैशाखी प्रभाव में स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा सहित पवन बहिपारे नहीं विभाग पक्षर कहुई। तेज बालेश्वर जाजपुर भद्रक केन्द्रापड़ा कटक खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति संबलपुर झारसुगुड़ा बौद्ध और नुआपड़ा वर्षा संभव रही है। उपकूल ओडिशार किछि स्थान में आज गुड़गुड़ी हो पारे। तेज 12 तारिख में पश्चिम ओडिशा रे ग्रीष्म प्रभाव रहिबो। झारसुगुड़ा संबलपुर बौद्ध और नुआपड़ा ग्रीष्म प्रभाव रहिबो। उपकूलर विभिन्न स्थान में भयंकर कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा जनित बिजुली घड़घड़ी वर्षा पवन मध्य होई पारे।